फ्रेंड, कहानी राजा और उसके एक बंदर की है। बहुत पुरानी बात है। एक राजा के पास पालतू बंदर था। राजा उस बंदर पर बहुत विश्वास करता था क्योंकि बंदर राजा का भक्त था। बंदर राजा की पूरे मन से सेवा करता था, लेकिन बंदर बिल्कुल मूर्ख था। उसे कोई भी काम ठीक से समझ नहीं आता था। राजा जब भी विश्राम करता, बंदर उसको सेवा के लिए हाजिर हो जाता था, उसके लिए हाथ पैर चलाता था। एक दिन की बात है जब राजा ने सो रहा था और बंदर उसके लिए पंखा झलक रहा था। तभी मक्खी भिनभिनाते हुए राजा के ऊपर आकर बैठ जाती है। बंदर उस मक्खी को पंखे से बार बार भगाने की कोशिश करता है, लेकिन मक्खी उड़कर कभी राजा की छाती पर, कभी सिर पर तो कभी जांघ पर जाकर बैठ जाती थी। मूर्ख बंदर काफ़ी समय तक ऐसे ही मक्खी को भगाने की कोशिश करता रहा, लेकिन मक्खी वहां से जाने का नाम नहीं ले रही थी। यह देखकर बंदर को क्रोध आ जाता है और वह पंखा छोड़कर तलवार निकाल लेता है। जब मक्खी राजा के माथे पर बैठती है तो बंदर तलवार लेकर राजा की छाती पर चढ़ जाता है। यह देख राजा काफ़ी डर जाता है। फिर मक्खी माथे से उड़ जाती है तो बंदर उसे मारने के लिए हवा में तलवार चलाता है। इसके बाद मक्खी राजा के सिर पर जाकर बैठ जाती है तो बंदर तलवार से राजा के बाल काट जाते हैं और जब मूंछ पर बैठती है तो मूंछ काट जाती है। यह देख राजा कमरे से जान बचाकर भागता है और बंदर तलवार लेकर उसके पीछे भागता है। इससे पूरे महल में उथल पुथल मच जाती है। थैंक यू।